हेलो गाइस, गुड मॉर्निंग। और गाइस आज हम जहाँ जा रहे हैं गाइस वो आपको बहुत पसंद आएगा, तो गाइस पूरा वीडियो को जरूर देखना। और गाइस बहुत मजा आने वाला है। तो अभी हमारी गाड़ी आने वाली है, तो चलिए चलते हैं। सो गाइस आ चुके हैं, आज हम आए हैं रेल म्यूजियम। और गाइस आप देख सकते हैं मेरे पीछे हमारा इंडियन फ्लैग है। और गाइस इधर है हमारी एंट्रेंस। और गाइस आप अपनी ऑनलाइन बुकिंग भी कर सकते हैं टिकट। और चलो गाइस अभी यहाँ पे मैप है, उसको देखते हैं और चलो अंदर चलते हैं। सो गाइस आप देख सकते हो बहुत ज्यादा ये सुंदर है। और गाइस बहुत ज्यादा मजा आएगा इस वीडियो में। तो गाइस इसको प्लीज एंड तक जरूर देखना और लाइक और सब्सक्राइब इस वीडियो को जरूर करना। गाइस अभी हम आ चुके हैं। और गाइस इधर है फास्ट फूड कियोस्क। और गाइस आप इधर से कुछ बाय करके खा सकते हैं। और गाइस इधर आप देख सकते हैं बहुत बड़ा एरिया है। और गाइस एकदम ये रेलवे स्टेशन जैसे ही बनाया गया है, एकदम बढ़िया है ये। तो चलिए अब उधर चलते हैं। तो गाइस आ चुके हैं हम ये सब। और गाइस देख सकते हैं इधर अलग अलग तरीके हैं। और गाइस आप देख सकते हैं इधर बहुत सारी चीजें जिससे हमें बहुत सारी चीज के बारे में पता चल सकता है। जैसे कि गाइस आप इधर देख सकते हो अभी हम उधर से घूम के आ चुके हैं। और गाइस अभी जो ही ट्रेन आने वाली है और गाइस उस पे हम चढ़ने वाले हैं। और गाइस बहुत मजा आने वाला है। हमने अभी टॉय ट्रेन की मजे ले लिए। और गाइस अभी हम जा रहे हैं कैफेटेरिया, जो कि गाइस उधर है। तो चलिए चलते हैं, लंच करेंगे फिर चलेंगे और जगह।
पूरा का पूरा रेल म्यूजियम हम घूम के आ चुके हैं और गाइस बहुत ज्यादा मजा आया। आप भी इधर जरूर आइए और गाइस बहुत ज्यादा मजा आया, आप देख सकते हैं। गाइस बहुत ज्यादा टाइम हो चुका है और गाइस मैं मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय एंड लाइक एंड सब्सक्राइब।